दोस्तों आप अपना नाम से रिंगटोन बनाना चाहता है तो देखिए ये वीडियो। पहले क्रोम ब्राउज़र में जाना पड़ेगा, उसके बाद इधर लिखना पड़ेगा मैक माई नेम रिंगटोन। इधर आके पहले नंबर जो है नेम रिंगटोन मेकर प्रो केरला, इसमें क्लिक करना है। थोड़ा सा लोडिंग हो गया, प्रो केरला ओपन हो गया पेज। पहले स्टेप में है नाम, इंटर योर नेम। मेरा नाम है मुर्शिद, मैं पहले ही लिखा रखा हूँ मुर्शिद है। इधर में 2 स्टेप में है चूज टेक्स्ट मैसेज। आप कौन सा देना चाहते हैं? प्लीज पिक अप द कॉल, समवन इज कॉलिंग यू, यू हैव ए कॉल, यू जस्ट रिसीव ए टेक्स्ट मैसेज, एड योर कस्टम मैसेज। तो मैं इधर प्लीज पिक अप द कॉल देता हूँ। इधर मुझे आईफोन बेल अच्छा लगता है, मैं आईफोन बेल देता हूँ। अब मैं मैक रिंगटोन मैक करना चाहता हूँ। इधर क्लिक कर दिया, जनरेट हो रहा है, जनरेट हो गया, 1 सेकंड में हो गया। देखना बिल्कुल आसानी है, बहुत आसान है। लोडिंग हो रहा है, आ गया। मुर्शिद प्लीज पिक अप द कॉल। मुर्शिद प्लीज पिक अप द कॉल। हो गया। मुर्शिद प्लीज पिक अप द कॉल। अगर आप अपना नाम से बनाना चाहते हैं मुर्शिद प्लीज पिक अप द कॉल। मुर्शिद प्लीज पिक अप द कॉल। मुर्शिद प्लीज पिक अप द कॉल।